छोटू भाई एक रोटी फिनिश कर चुके हैं और सूरज भाई भी एक रोटी फिनिश कर चुके हैं। क्या हो रहा है भाई, एकदम दोनों भाई सेम चल रहे हैं। ये तो मुझे लग रहा है दोनों इनाम जीत के जाएंगे अगर दोनों साथ में ही खाते हैं तो दोनों। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका द रियलबाजी चैनल में। फिर आपके सामने एक नई धमाकेदार चैलेंज वीडियो लेकर आए हैं। जैसा कि सामने देख रहे हो, प्लेट में रखा है आलू और रोटी, सूखे और आलू रोटी का चैलेंज होने जा रहा है। हमारे साथ में जुड़े हैं सूरज भाई और छोटू भाई। सूरज और छोटू भाई का चैलेंज होगा यहाँ पर, एकदम धमाकेदार चैलेंज होने जा रहा है। देखते हैं भाई, जो भी व्यक्ति पहले खाएगा उसको मिलेगा 1000 रुपये का नगद इनाम। तो 1000 के लिए कौन दम लगाता है, कौन खाता है भाई, देखते हैं भाई। और इनका चैलेंज अब करते हैं स्टार्ट। चलिए भाई, इनका समय स्टार्ट कीजिए। का समय हुआ स्टार्ट। चलिए भाई, स्टार्ट है आपका समय। 2 सेकंड हो चुके हैं, 4 5। चलिए भाई, देखते हैं। दोनों भाई हमारे खाने पर एकदम स्टार्ट हो चुके हैं चैलेंज के लिए, जीतने के लिए, इनाम के लिए। भाई देखते हैं कौन पहले खाएगा। जो भी पहले खाएगा उसको 1000 रुपये का इनाम दिया जाएगा। और यहाँ पर 18 सेकंड 20 सेकंड हो चुके हैं और दोनों भाई एकदम मज़े मज़े में खा रहे हैं भाई, एकदम धमाकेदार स्टाइल में खा रहे हैं भाई। देखते रहिए हमारी वीडियो को। और ये चैलेंज कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पर 31 सेकंड हो चुके हैं और छोटू भाई एक रोटी फिनिश कर चुके हैं और सूरज भाई भी एक रोटी फिनिश कर चुके हैं। क्या हो रहा है भाई, एकदम दोनों भाई सेम चल रहे हैं। ये तो मुझे लग रहा है दोनों इनाम जीत के जाएंगे अगर दोनों साथ में ही खाते हैं तो दोनों को इनाम दिया जाएगा। अगर आगे पीछे होते हैं तो भाई आगे पीछे इनाम दिया जाएगा, इनको एक को इनाम दिया जाएगा। चलिए भाई, सूरज भाई काफ़ी ढीले यहाँ पर नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, और छोटू भाई हमारे एकदम काफ़ी स्पीड में खाते हुए नज़र आ रहे हैं। 2 रोटी छोटू फिनिश कर चुके हैं, लगभग 2 रोटी फिनिश कर चुके हैं। और ये दूसरी रोटी का एक ही निवाला बचा है इनके हाथ में। देखते हैं भाई, वो भी निवाला खाने वाला। वो सूरज भी 2 रोटी खा चुके हैं भाई, सूरज भी 2 रोटी यहाँ पर खा चुके हैं। देखिए भाई, सूरज की प्लेट में 2 रोटी नज़र आ रही हैं, छोटू की भी प्लेट में 2 रोटी नज़र आ रही हैं। तो एकदम धमाकेदार चैलेंज हो रहा है यहाँ पर। और सूरज भाई एक हाथ में गिलास पकड़े हुए हैं। देखते हैं भाई सूरज भाई क्या कर रहे हैं भाई, एक हाथ में गिलास पकड़े हुए हैं। और ये चैलेंज कैसा लग रहा है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। यहाँ पर इनका समय हुआ है 1 मिनट 35 सेकेंड। मुझे लग रहा है कि ये भी 2 मिनट में चैलेंज पूरा करेंगे या 2.5 मिनट लगा देंगे ज़्यादा से ज़्यादा। आपको क्या लग रहा है दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। सूरज भाई की प्लेट में एक रोटी नज़र आ रही है और छोटू की भी प्लेट में एक रोटी नज़र आ रही है। एकदम दोनों भाई सेम चल रहे हैं। इनका ये धमाकेदार चैलेंज हो रहा है आज। छोटू भाई सूरज की प्लेट में देखते हुए नज़र आ रहे हैं। देखते हैं भाई, आपको खाने भी सब्जी पड़ेगी, या सब्जी सारी खानी पड़ेगी, ठीक है। प्लेट एकदम क्लीन चाहिए। इनाम जीतना है तो भाई प्लेट को क्लीन करना पड़ेगा। छोटू भाई एकदम आलू की सब्जी खाते हुए नज़र आ रहे हैं एकदम। इन्होंने तो सारा माल फिनिश कर लिया है लगभग। और देखते हैं भाई ये अभी कितना समय लगा। 2 मिनट 14 सेकंड हुए हैं अभी तो, लेकिन इन्होंने बहुत जल्दी इस बार तो काफ़ी समय इन्होंने पीछे छोड़ दिया और बहुत ही लंबे प्रयास में ये खा रहे हैं भाई। देखते हैं भाई, ये छोटे के हाथ में एक ही निवाला बचा है और यहाँ पर समय इनका 2.5 मिनट कंप्लीट हुआ है। तो यहाँ पर ये मुझे लग रहा है कि 3 मिनट में कंप्लीट करेंगे। सूरज भाई यहाँ पर हारते हुए नज़र आए हैं। सूरज के हाथ में अभी 2 निवाले बचे हुए हैं और छोटू भाई फिनिश कर चुके हैं, अपनी प्लेट इन्होंने क्लीन कर दी है। तो देखते हैं भाई सूरज और कितना समय लगाते हैं। छोटू अभी पानी पीते हुए नज़र आ रहे हैं। मुंह खोल के दिखाना होगा छोटू आपको। छोटू ने भाई मुंह खोल के दिखा दिया है और ये सारा माल फिनिश कर चुके हैं। तो इन्होंने कंप्लीट किया है छोटू ने, लगभग 2 मिनट 50-55 सेकंड में फिनिश कर दिया था। और सूरज की प्लेट में अभी सब्जी रखी हुई है। तो सूरज ये फिनिश देखते हैं कितने समय में करते हैं। और यहाँ पर छोटू भाई जीत चुके हैं। छोटू के लिए जोरदार ताली बजाइए। और इनाम के हकदार छोटू हुए हैं भाई। और यहाँ पर सूरज भाई हारते हुए नजर आए हैं। चलिए, सूरज भाई हमारे साथ में आए, इन्होंने हौसला दिखाया, इनका बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए, ये वीडियो आपको चैलेंज कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये वीडियो कैसी लगी, और मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ। जब तक जय हिंद जय भारत।